हेलो नमस्ते वड़क्कम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सदाबार, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल शादी ब्लॉग्स। गाइस, तो अभी जो अब हम लोग लॉकडाउन की वजह से अपने अपने घर में अपने घर के सामान राशन लेके अपने सब खाने पीने के सामान हम लोग घर में स्टॉक में रख लिए। ओके, लेकिन हम लोग ने तो अपना ख्याल रख लिया, लेकिन बाहर जो स्ट्रीट डॉग्स है उनका कौन ख्याल रखेगा? उनका भी तो उतना ही हक है ना जीने का जितना हम लोग को हक है। उन लोग का भी तो लाइफ है ना भाई लोग। गाइस देखो, आप लोग यार अपने लिए तो इंतज़ाम कर लिए यार, उन लोगों के लिए भी अगर कुछ बाहर जाए सामान लाने वगैरह तो कुछ भी उन लोगों के लिए कुछ ग्रोसरीज या कुछ भी मेडिसिन या फूड वगैरह उनके लिए कुछ वहाँ पे छोड़ के चला, या खिला दे उसको, बिस्किट वगैरह खरीद कर उन लोगों को खिला दे, पानी पिला दे यार। उन लोगों की भी तो जान प्यारी है ना भाई लोग। तो क्या मैं यही बोलना चाहता हूँ कि आप लोग उनको भी ख्याल रखें, उनका भी ख्याल रखें। उनका तो रहने का घर नहीं है, वो लोग मोहल्ला में खुलेआम रहते हैं यार। उनका भी तो जीने का हक है, उन लोग को भी हो सकता है, अगर उनका नहीं हुआ भी तो लेकिन उनका ख्याल रखना बहुत कंपलसरी है दोस्तों। ओके, उनका ख्याल रखो, बस यही बोलना चाहूँगा। मैंने खिलाया, मैंने अपना काम पूरा किया, अब बारी आप लोग की। जाओ आप लोग भी अपने अपने मोहल्ला के स्ट्रीट डॉग्स को भी खाना खिलाओ। ओके, थैंक यू यार। आज तो कुछ करने को है नहीं, बस इतना ही मैसेज देना था आप लोगों को, मैंने दे दिया हूँ। बारी आप लोग की, जाओ आगे बढ़ो। अगर हो सके तो मेरे इस वीडियो को शेयर करना। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और अपने मोहल्ला के हर जानवरों का ख्याल रखा करो। थैंक यू गाइस। एक और बात, हाँ, अब अपने मोहल्ला के स्ट्रीट डॉग्स के ही नहीं सिर्फ ख्याल रखना, आप लोगों को आसमानी परिंदों का भी ख्याल रखना। ओके, अपने छत पे भी जाकर कुछ खाना रख ली छत पर भी, कि आसमानी परिंदे भी खाना खा सके। ओके, थैंक यू।